चलाने की तो और कोई मिलेगी, पहले अंदर चलते, आजा। अच्छा ऐसा, रुक मैं भी आ रही हूँ। अरे हाथ तो दे दे। आजा आजा ओए बाप रे बाप, आजा। बहुत ऊंचाई है। हाँ। ओए ये होता है क्या ट्रेन का इंजन? हाँ, और ये देख असली कोयला है। ठीक है मैं तो अंदर जा रही हूँ। अरे तू वहाँ क्यों जा रही है? ओए तू भी आजा, यहाँ मस्त लग रहा है। क्या मैं भी हूँ? हाँ आजा आजा। हाँ हाँ आ रहा हूँ। मस्त लग रहा है। ओए मेरा गेट क्यों बंद करके चला गया? बहुत गंदा है, खोल। सही है, इसको तो बंद कर दिया। हाँ। अब तू वही खड़ी रहे, मैं जा रहा हूँ ट्रेन चलाने। बाय।